नॉर्मल एनिमल को हाइब्रिड एनिमल बनाया जाए तो वह कितने खतरनाक दिखेंगे। चलो देखते हैं। डॉग प्लस सार कुछ ऐसे दिखते हैं। हॉर्स प्लस डॉग इतने खतरनाक दिखते हैं। लास्ट वाला तो बहुत ही खतरनाक है, उसे देखने से पहले मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती फुल प्लस डॉग कितने खतरनाक दिखते हैं।